चलो दोस्तों चलो चलो ये देख रहे हो दोस्तों कितना बड़ा गाड़ी है। अरे बाप रे। हाँ हो वाह दोस्ती भी तो आना ही पड़ेगा। ये थोड़ा सा देखिए ठीक कर रहा है। पानी किधर से जाएगा वो भी थोड़ा सा ठीक करेगा। शायद पानी निकल जाए इधर से ही, तो हमें थोड़ा सा देखना होगा। चलो वाह वाह दोस्तों वाह। अभी हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इधर बंद करना पड़ेगा। तो चलो हम थोड़ा सा बंद कर देते। वाह ये हो गया थोड़ा सा। वाह तो दोस्तों ऐसे होता है किसानी। वाह वाह अरे बाप रे, अब तो ट्रैक्टर ये सब कुछ लग चुका है। वाह मालिक नहीं है। वाह अभी हम डालते हैं पानी। ये देखो दोस्तों पानी डालेंगे। पानी पानी वाह पानी हो गया दोस्तों। पानी हो गया, पानी हो गया। वाह वाह ये पानी हो गया। ये बहुत जल्दी जल्दी सब बड़ा हो जाएगा। वाह देखते एक बार गोटाई हो रही। तो दोस्तों अभी सबको धोआ जाएगा, धुलाई होगा। वाह कितने सारे मिट्टी। वाह वाह चलो इसको हम लास्ट में करते हैं। वाह ये देखो। वाह ये देखो ऊपर से पानी गिर रहा है। ये देखो वाह दोस्तों क्या मजा आ रहा है। वाह ये देखो दोस्तों ऊपर से पानी गिर रहा है। ये देखो सबको धुलाई चलेगा। ये हम खेत में दे देंगे। वाह ला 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 धुलाई होगा आज ऐसे ही रहा। ये हो गया दोस्तों इसका तो। ये देखो मिट्टी तो नहीं है। ये देखो दोस्तों टा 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 ये आ